नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमने एक गांव नज़र आ रहा है और उसके बाद पानी ही पानी। बिहार में बारिश से भयंकर तबाही और उस तबाही का एक मंजर आपको विमान से दिखा रहा हूं। मैं दिल्ली और पटना की एक विमान में हूं, अपने कैमरे से ये रिकॉर्ड किया हूं और ये सामने आप देख सकते हैं एक टापू जैसा कुछ नज़र आ रहा है, पर ये एक गांव है और छोटी छोटी लाइनें जो आप देख रहे हैं हो सकता है वो सड़कें रही होंगी जो अभी जलमग्न है। ये पूरा समंदर जैसा दिखता हुआ कोई गांव का इलाका हो सकता है या गंडक या गंगा के दियारा का इलाका है, पर अभी तो ये जलमग्न है, पूरी तरह से पानी ही पानी, कहीं कोई सूखा हुआ इलाका नहीं नज़र आ रहा है। आप समझ सकते हैं बारिश कितनी हुई है। ये तो गांव का नज़ारा है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे, आप स्क्रीन में ऊपर की ओर देख सकते हैं कि उजली पट्टी की तरह ये कोई नदी जैसा दिख रहा है और शायद बूढ़ी गंडक हो जो हाजीपुर सोनपुर के पास गंगा में मिल जाती है। जी हाँ, ये आकाश का रिफ्लेक्शन आप नीचे के पानी में देख सकते हैं, बादल ही बादल नज़र आ रहे हैं नीचे जलमग्न इलाके में। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी बारिश हुई है, जबकि अभी बाढ़ नहीं आई है। ये वर्षा के बाद का जल जमाव है। अब आप नदी को अच्छी तरह से देख सकते हैं। हम काफ़ी आगे आ चुके हैं और कुछ ही देर में हम होंगे हाजीपुर के ऊपर। शायद अभी सोनपुर या छपरा का कोई इलाका हो, सारण का। ये ऊपर से बताना बहुत मुश्किल है कि कहाँ पे हैं, पर ये गंडक के पहले सोनपुर ही होना चाहिए, कोई गांव होगा। इस नदी के तुरंत बाद हाजीपुर दिखेगा और वहाँ से एक टर्न यू टर्न जैसा लेकर ये प्लेन पटना की तरफ रुख करेगी लैंडिंग के लिए। जी हाँ, अब हम आ गए हैं हाजीपुर के ऊपर। ये सड़क आ रही है मुजफ्फरपुर की तरफ से और रेलवे ट्रैक, और लेफ़्ट टर्न लेके महात्मा गांधी सेतु की तरफ जाती है और एक ओवरब्रिज पे चढ़ जाती है नए जेपी सेतु की तरफ। और अब जो आपको इलाका दिख रहा है ये हाजीपुर इंडस्ट्रियल एरिया का है, औद्योगिक क्षेत्र हाजीपुर का। आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, यहाँ भी जल जमाव कितनी बुरी तरह से है। आप बेतरतीब ढंग से बिना सोचे विचारे बसाएंगे तो ऐसे ही पानी का नज़ारा दिखेगा, जल जमाव दिखेगा और सीवरेज सिस्टम की फेलियर तो दिखाती ही है। अब आप ऊपर देखेंगे तुरंत बाद गंगा का किनारा दिखने लगेगा। आपको गंगा की झलक भी आ गई है। गंगा तो नहीं है, गंगा का किनारा है, गंगा का निचली इलाका जहाँ केले की खेती के लिए हाजीपुर मशहूर है। अब आपको गंगा असली नज़र आएगी और दूर तक जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कितनी बारिश हुई, पटना का क्या हालत है, पटना में इतनी जल जमाव क्यों है। गंगा तो अपने उफान पे थी ही, अगर गंगा थोड़ी भी और ऊपर उठ जाती जलस्तर उसकी, तो पटना का क्या हाल हो सकता था आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। क्योंकि जब बारिश से पटना का ये हाल हो सकता है तो बाढ़ में क्या हो सकता है, ये सोचने की स्थिति है। अब आप देखें गंगा अपने पूरे उफान पे है, सभी जगह पानी ही पानी। और ये जो लकीर देख रहे हैं ये गांधी सेतु है, महात्मा गांधी सेतु, 5.5 किलोमीटर लंबी ब्रिज, इसका भी जीर्णोद्धार चल रहा है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखें, अनुमान लगाएं कि पटना की स्थिति क्या होगी। इसके अगले वीडियो में थोड़ी और फुटेज आपको दिखाई जाएगी। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर ज़रूर करें।